अस्सलाम वालेकुम। हम आपके लिए एक न्यू प्रोडक्ट लेके आए हैं। ये बेसिक फैंसी प्रोडक्ट्स में इसको काउंट किया जाता है। तो ये यूनिवर्सल इंडिकेटर है जो कि अपनी मोटर बाइक्स पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसके कुछ पहले क्वालिटी के बारे में बताते हैं और उसके बाद इसके फ़ीचर्स के बारे में। इसको वैसे जो है इंडिकेटर्स को ऑडी स्टाइल इंडिकेटर बोला जाता है। इसके अंदर दो फंक्शन है। तो एक तो इसका डिफरेंट स्टाइल है थोड़ा इंडिकेटर्स के ब्लिंक करने का, और ये ब्रेक लाइट के साथ भी काम करते हैं। इसको 3 पॉइंट इंडिकेटर बोलते हैं। तो इसके मैं फंक्शन आपको थोड़े दिखाता हूँ। सर में बैंड नहीं है और स्पीकर नहीं है, क्या मतलब? चलो वो तो मैं देख लूँगा। सुहेल, ये जो भी माल किया था फरमान भाई को, उसमें स्टिकर और फिटिंग भी डाली। कह रहा जरा कार्टन में चेक कर ले, उसके अंदर ही होंगे। एक तो ये ब्रेक लाइट के साथ जब आप ब्रेक दबाएंगे तो उसके साथ ये रेड लाइट ब्लिंक करेगी। और ये ऑडी स्टाइल में जो है इंडिकेटर इसके ब्लिंक करेंगे जब इंडिकेटर्स को आप चलाएंगे। क्योंकि ये तो मेरी अपनी वो लास्ट टाइम मैं बताता हूँ ना। तो इसकी एक तो क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, क्योंकि इसमें मार्केट में दो तरह के इसमें इंडिकेटर हैं। एक तो जो है वो इससे सस्ते वाले भी हैं, लेकिन उसके अंदर ये ब्रेक लाइट वाला फीचर नहीं है, रेड कलर में लाइट ब्लिंक नहीं होती, और ना ही ऑडी स्टाइल में इंडिकेटर ब्लिंक होते हैं। और उसके बाद इसकी रबड़ की क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी है। जो इससे सस्ते वाले इंडिकेटर है इस स्टाइल के अंदर, उसके अंदर ये रबड़ नहीं है, वो फिक्स है इंडिकेटर। और ये जिस तरह के ये मूवेबल है, कोई इंडिकेटर पे ज़ोर पड़ता है किसी किस्म का, तो ये स्ट्राइक को बर्दाश्त कर सकते हैं, टूटेंगे नहीं। तो जो इससे सस्ते वाले इंडिकेटर हैं जो मार्केट में भी हैं अवेलेबल, तो उसके अंदर ये रबड़ नहीं होता, तो वो अगर एक स्ट्राइक से टूट जाते हैं। तो इसके अंदर ये है एबिलिटी कि आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, उससे इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, और इसके अंदर आपको 2 फीचर भी नए मिलते हैं। तो ये इसको प्रोडक्ट को परचेज़ करने के लिए हमारे वीडियो के नीचे दिए गए लिंक को विज़िट करें, और आप वीडियो के नीचे दिए गए फ़ोन नंबर पे कॉल करके इसके बारे में मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं, और ऑर्डर को फ़ोन कॉल पे या व्हाट्सएप पे भी बुक करवा सकते हैं, और वेबसाइट पे भी बुक कर सकते हैं। थैंक यू फॉर विजिटिंग।